प्रेगनेंसी में सर्दी, खांसी और जुकाम होने पर आप कौन सी दवाइयाँ ले सकती हैं जो आपके और आपके बेबी के लिए बिल्कुल सेफ? सर्दी जुकाम होने पर आप सिट्राजिन टैबलेट 2 से 3 दिन तक लेना बिल्कुल सेफ होता है। बुखार होने पर आप पैरासिटामोल टैबलेट ले सकते हैं। रात में सोते वक्त आप नेजो क्लियर ड्रॉप की 2 से 3 बूंद नाक में डाल करके सो सकते हैं। सूखी खांसी होने पर आपको ऐसे कफ सिरप लेना है जिनमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हो। ध्यान रहे, कोडीन कंटेनिंग कफ सिरप आपको नहीं लेना है क्योंकि ये प्रेगनेंसी में सेफ नहीं होते हैं। इसके अलावा दिन भर गुनगुना पानी पीना, 2 से 3 बार भाप लेना और नमक के पानी के गरारे करना आपके और आपके बेबी के लिए बिल्कुल सेफ है।